Good morning, my dear students. How are you all? I hope you all are fine. Today we will learn a new letter. Do you know which letter is this? क्या आप जानते हैं ये लेटर कौन सा है? This is letter I. बोलिए आप लोग भी. This is letter I. This is capital I and this is small I. Small I is only for recognition, not for writing. of class small I हम सिर्फ देखेंगे, लिखेंगे नहीं, ठीक है? But capital I is for recognition as well as writing. I capital I देखेंगे भी और लिखेंगे भी. Okay class, do you know the phonic sound of letter I? Its phonic sound is E. बोलिए आप लोग E. I makes a sound E, E, E. Now class, ma'am will teach you the word related to letter I. Okay? तो आप लोग अब देखेंगे. पहले आप लोग बोलिए विच साउंड इज दिस? ई. बोलिए ई. आई सेज ई. नाउ देखिए क्लास. आई फॉर इग्लू. ई ई इग्लू. इग्लू क्या होता है? बर्फ से बना घर. सी. आई फॉर इंक पॉट. ई ई इंक पॉट. आई फॉर इंक पॉट. ई ई इंक पॉट. बोलिए आप लोग भी. आई फॉर इंक पॉट. E E ink pot. I for insect. E E insect. आप पता है insect means कीड़ा. I for insect. E E insect. आप लोग भी phonic sound बोलिए साथ में. E E insect. बोलिए I for insect. E E insect. ओके क्लास. अब नाउ देखिए. आई फॉर इंजेक्शन. ई ई इंजेक्शन. लगता है ना इंजेक्शन, डॉक्टर लगाते हैं ना. इफ जो बच्चे पढ़ते नहीं है ना उसे लगता है इंजेक्शन. ओके क्लास, आप लोग पढ़ा कीजिए, ठीक है. आई फॉर इंजेक्शन. ई ई इंजेक्शन. मम्मा की बात माना कीजिए वरना इंजेक्शन लगेगा. आई फॉर इंजेक्शन. ई ई इंजेक्शन. आई फॉर इन्फेंट. ई ई इन्फेंट. इन्फेंट मीन्स baby. I for infant. E E infant. बोलिए I for infant. E E infant. Now class, take out your Florence alphabet English book. Okay? आप सभी फ्लोरेंस अल्फ़ाबेट इंग्लिश बुक निकालिए एंड उसमें देखिए वेयर इज़ आई. ओके, देखिए वेयर इज़ आई. सी page number 12. Take out your page number 12. Open your page number 12. See, which letter is this? Which letter is this? This is I. पढ़ा था ना भी हमने I. How to write I? See, standing line, one sleeping line top and one sleeping line down. It's called I. Okay. देखिए क्लास, आई के ना 2 साउंड्स होते हैं. वन लॉन्ग साउंड एंड वन शॉर्ट साउंड. सी, शॉर्ट साउंड आई फॉर इग्लू. ई ई इग्लू. एंड आई फॉर आइसक्रीम. आई आइसक्रीम. आई फॉर आइसक्रीम. आई आइसक्रीम. आई फॉर इग्लू. ई ई igloo. I for iron. I iron. I for ink pot. E E ink pot. पढ़ा था हमने. I for igloo. E E igloo. I for ice cream. I ice cream. बोलिए आप लोग भी. I for iron. I iron. I for ink pot. E E ink pot. Okay class, now you all have understood. सबको समझ आया है ना? So class, you read this page number. Okay, and देखिए now we will make letter I with the help of clay. Okay class, अब हम क्ले से आई बनाएंगे. देखिए सी, देखिए आई हैव क्ले.
रब द क्ले, देखिए सी दिस इज स्लीपिंग लाइन, राइट? स्लीपिंग लाइन सीखा था ना हम सब ने। दिस इज स्लीपिंग लाइन, लेफ्ट टू राइट मेक्स अ स्लीपिंग लाइन। सी स्लीपिंग लाइन from top, and see one more clay, rub the clay, देखिए इसे हम किस पोजीशन में लगाएंगे, स्टैंडिंग पोजीशन। एंड नाउ वन मोर स्लीपिंग लाइन इन द बॉटम। सी विच लेटर इज दिस, कौन सा लेटर बन गया क्लास, बताइए आप लोग। देखिए दिस इज लेटर आई, दिस इज लेटर आई, देखिए सी दिस इज लेटर आई, आई बोलिए आप लोग, आई, दिस इज लेटर आई। सो क्लास आप लोग भी घर पे क्ले से आई बनाइए एंड मैम को वीडियो सेंड कीजिए, ठीक है क्लास? ओके, आप लोग बनाएंगे ना क्ले से आई, मैम ने सिखाया है ना कैसे बनेगा। 2 स्लीपिंग लाइन, 1 फ्रॉम बॉटम, 1 फ्रॉम टॉप एंड 1 फ्रॉम बॉटम, ओके, एंड 1 स्टैंडिंग लाइन, 2 स्लीपिंग लाइन एंड 1 स्टैंडिंग लाइन मेक अ आई। ओके, आप लोग बनाइए एंड मैम को वीडियो सेंड कीजिए। ओके क्लास, वीडियो या पिक्चर आप कुछ भी सेंड कर सकते हैं, ठीक है? मैम को दिखाइए आई बना के एंड बुक से आपको आई पेज नंबर रीड करना है। ओके क्लास, नाउ बाय।